गरज कथ फिर ट्रैक्टर ये इलाक सहित फिर ट्रैक्टर तो मकान पे ओर दह पंदा वह घर खश कुरु गरीबन कर जुलम हाक सर पंचा रुपये गा हाथ किलो रोहन किलो हत रुपये वारि गसि जमीन जमर जमीन ओर मल तो वारि खतर तथ तुम त्रा पे सहला फिर तुम्हारी नाजरीन इस वक्त हम मौजूद हैं कछुआ मुकाम में, जहां पर आज तहसीलदार वागुरा जीशान साहब की सदारत में जो है यहां पर एक पब्लिक दरबार का इनेकाद किया गया है, जिसमें बढ़ चढ़ के यहां के मुकामी लोगों ने जो है वो शिरकत की है। बराह रास्त आप इस वक्त आरएनए की लाइव नशरियात से देख रहे हैं कि यहां पे हालांकि जो तहसीलदार वागुरा हैं जीशान साहब, उन्होंने आवाम से भी ये भी मुतालबा किया कि जितने भी उनके मसाइल हैं वो बिला झिझक जो है मेरे सामने रखें, और मैं कोशिश करूँगा कि हर एक मामले को जो है मैं उनका उसका जो समाधान है वो हल जो है वो निकालने की कोशिश करूंगा। तो इस वक्त बराए रास्ता आप बने हैं आरएनए की लाइव नशरियात से, क्योंकि कई सारे इश्यूज़ यहाँ पे थे और उस वजह से यहाँ पे आज तहसीलदार वागुरा ने जो है एक पब्लिक दरबार का इनेकाद किया। क्या हम उसको फॉलो करते हैं? हलाल तो हराम क्या बुद्धिम ने फतवा बुद्धिमो ने फतवा किए थे आज बनो दिल का ये मैं आज फाइल पैकेट को भी बूस जहामत आजपुर में कुछ पकन शुरू अब तो एंड बूस नमाज हलाल तो हराम क्या मैं कहूँ मोली पल हलाल तो हराम क्या जनाब जुलम गलत जार रिश्वत नाजायज कब्ज मुसलमान कि ना बह कर ज्यादा कह तुम मैं आपके साथ कोई ज्यादा बात करने वाला नहीं। हम अभी मैंने नमाज पढ़ी, मौली साहब ने दुआ मांगी, या खुदाया ऐसा इन गुनाह कर अल्लाह ताला बख्शे नस दबा से अल्लाह ताला एक फिर मंगू बह दिम मंग मगर ये तुम पुन गुनाह पाए अस पत् करू बी गुनाह बी मंगू एक फिर तुर कर रजा उसके पास हमारी तरह छोटा दिल नहीं है, हजार बार माफी मांगोगे मगर वो गुना जो आपने किया और जो आपको पता है और जान के फिर कर रहे हो उसकी शायद माफी मौली साहब नहीं बहुत में पैचस से तुम लड़ाई छु कर दुख गो में होता कि ओत एक लेडी पेट्रोल थोमुत अथस मे बह दिन पनस पानस नार अगर मे जमीन अगर जमीन तुम सुद आड़ो तो शायद गुना मे पे क्या क्या तहसीलदार बहुत जन पे जुलम कर मगर जमीन तम सुन ना मे कब्रिस्तान कहीं नमा बह मे
ہاتھ کنال پنژہ کنال یا زٕ کنال چھِ تُہنٛدِس گامَس مےٚ چھُنہٕ سمجھ یِوان تُہۍ کیازِ پانہٕ ؤنۍ لڑٲے کٔر گامَس منٛز کیازِ فِتنہٕ فساد ووتمُت أکِس گراوُنٛڈَس پٮ۪ٹھ تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ بہٕ چھُس واریاہ لۄکُٹ تُہۍ سٲری بُزرگ ترٛٲیِو تُہۍ تحصیٖل دار سایڈٕ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ تھٲیِن اَسہِ تِمن ہٕنٛدٮ۪ن نقشو قدمن پٮ۪ٹھ آ طبیعت دٲری کُس ہِش طبیعت دٲری چھِ أسۍ کران ؤنۍ تو یارو جوانو تِمو چھِ کٔڑمٕتۍ پَنٕنۍ پنژاہ پنژاہ نماز چھِ فرض تَتھ چھُس حِساب دیُن سُہ چھُنہٕ مےٚ خٲطرٕ پَرٕنۍ سُہ چھُنہٕ ژےٚ خٲطرٕ پَرٕنۍ سُہ چھُ أمِس پَنٕنٮ۪ن اعمالن خٲطرٕ پَرٕنۍ مَگر یُس أسۍ دُنیاہَس منٛز کران چھُ دُنیا بتاو جی مجھے بڑا دُکھ ہوا یہ پرسن دیکھ کے پہلے مجھے لگا کہ چلو تھوڑی سی زمین ہوگی یہ ہوگا پر جب میں آج اس پیچ پہ چلا ہوں تو مجھے لگتا ہے مولوی صاحب اس کو تصدیق کریں گے کہ جو بھی ذرائع اس پہ ہم کھا رہے ہیں یا جو بھی آمدنی ہم اس پہ کما رہے ہیں مجھے لگتا ہے وہ حرام ہے مولوی صاحب آپ کیا بولتے ہیں اس بارے میں میں خاموشی ہے جی چونکہ میں مفتی نہیں مولوی مولوی مفتی ڈگری نہیں نہیں مفتی ڈگری میں کہہ رہا ہوں قرآن کے لحاظ سے ہم اس کو کیا کہیں گے یہ حضور اختلافی مسئلہ ہے چونکہ زمین کا اصلی مالک حضرت اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سرکار بھی اس کا اصلی مالک نہیں سرکار کی زمین نہیں ہے اب قانونی طور یہ سرکار کی زمین قانونی تاکہ لڑائی جھگڑے فساد نہ ہو باقی حقیقی مالک جو زمین کا ہے تو میری جو ذاتی رائے ہے میں ذاتی رائے دینا چاہتا ہوں جو اس زمین سے خالص سرکار سے اگاس چرائے سے ہم کھاتے ہیں اپنی محنت کرتے ہیں اس پر مطلب اس کو پہلے مطلب آباد کرتے ہیں کماوا تو پھر اس میں بوجھ مطلب لگاتے ہیں مطلب فصل اگاتے ہیں اس سے تو یہ حرام ہمارے لیے حرام نہیں نہیں مگر یہ زمین سارے گاؤں کی ہے نا پھر سب کو کھانا ایک بندہ نہیں لگا سکتا میرا سوال ہے مولوی صاحب میرا سوال ہے مولوی صاحب پہ کہ جو آپ کا یہ ہے یہ ساری زمین ہے تو پھر تو ساروں کا حق لگ بھگ سبوں کے پاس ہے ایسی زمین سب نہیں ہے سر سبوں کے پاس تھوڑا تھوڑا ہے سب کے پاس سب میرے پاس ریکارڈ ہے سب کے پاس نہیں پورے گاؤں کے پاس نہیں پرزنٹ میں میں سروس کر رہا ہوں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں سروس کر رہا ہوں انڈر ایس آر 42 میری اپوائنٹمنٹ ایک بھی مرا میرے پاس زمین نہیں ہے نہ اس سرکاری زمین میں نہ کوئی اور زمین اگر مولوی صاحب کہہ رہا ہے کہ میں بات مولوی صاحب نے نہیں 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 مولوی صاحب نے جو بات کہی وہ جائز انہوں نے بھی ایک حساب سے جائز کی محنتی اگر کوئی کسی جگہ محنت کر کے کماتا ہے وہ غلط نہیں کہا پر میرا سوال ان کو کچھ اور تھا کہ پھر میرے پاس بیٹھو بیٹھو سب بولیں گے میں ادھر ہی آیا اگر خبر کوتا آب من یہ مان ژ آبجیکشن یہ گاس چرا کھیل سے دشو چیز کڑ بس ام بغیر نہ چلے نیت اگر دوست روسل ڈول وایا ٹوٹل اس کو سن لیتے پہلے کوئی بات نہیں گھروں کے پاس جو ہمارا اب جو مسئلہ تھا یہاں گراؤنڈ کا یہ خالی پورے گاؤں کے لڑکوں کے لیے گراؤنڈ تھا
चाहे इसमें ये पूरे इलाके का, चाहे ये डेढ़ सौ कनाल है, इनके हिसाब से जो ये इस वक्त बात कर रहे हैं, इनके हिसाब से ये कह रहे हैं 8-10 मिनट के मांग रहे हैं, इनके हिसाब से सर ये आपको खुद पता चलेगा, ये आपको खुद पता चलेगा। तो नाज़रीन अभी कुछ देर हमें और इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि आज तहसीलदार वागुरा की जानिब से जो है कछवा मुकाम के अंदर एक अवामी दरबार का जो है एक अवामी दरबार मुनक्कद कराया था, और जो गांवों के मसाइल है उनको जो है वो उजागर करने की कोशिश की जा रही थी। और यहां पे जो है अभी लोगों की एक बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है, और तहसीलदार साहब जो है उन्होंने उन्हें जो है आश्वासन दिलाया है कि आपके जितने भी जायज़ जो आपके जितने भी जायज़ काम होंगे, जो भी आपके मसाइल हैं, उनको जो है हम पूरी ईमानदारी के साथ जो है वो हल करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि ये तहसीलदार वागुरा जो जीशान साहब हैं, उन्होंने पहले ही आवाम से यहाँ पे खताब करते हुए ये कहा है कि आप बिला झिझक जो है आपके जितने भी मसलों मसाइल हैं उनको जो है हमारे सामने वो रखें बिला किसी खौफ के, और हम कोशिश करेंगे लोगों के मसाइल सुनने की। फिलहाल यहाँ पे जो है लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो जमा हो चुकी है, और बराए रास्त हम आपको इस वक्त आरने की लाइव नशरियात से इस वक्त मुखातिब हैं कछवा मुकाम से। तो एक अहम जो है यहाँ पे कोशिश करेंगे या तो फिर मैं अपने मूड से आऊंगा, फिर पता है मेरा मूड कैसा है, तो आप लोगों को पता है, फिर मैं अपने हिसाब से आऊंगा और अपने हिसाब से करके जाऊंगा, फिर आप पूरा गांव एक साइड हो, पेट्रोल डालो कुछ भी डालो, मुझे कोई फर्क नहीं, इसलिए मुझे बोलने दो। कभी हो गई यार, आप सुनते ही नहीं हो, बात इज्जत दे दी, नहीं रहा देखिए बात, सब आपस में लड़ लो, फिर मैं पर्चे दे दूंगा, सर मैं एक दूसरे के कपड़े फाड़ लूं, मारो एक दूसरे को, क्यों बड़ी जुमाने बात नहीं पढ़नी थी, मारो एक दूसरे को। तो नाज़रीन आरने की लाइव नशरियात से इस वक्त आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है अभी एक पब्लिक दरबार जो है वो मुनक्कद किया जा रहा है। ज़ीशान कादरी साहब जो है तहसीलदार वागुरा, उन्होंने यहाँ पे अवामी दरबार जो है वो मुनक्कद कराया है, और जिसमें लोगों की एक बड़ी तादाद ने जो है ये शिरकत की है, और लोगों के जी बुजुर्गों को पहला हाथ इमाम साहब यहाँ बैठे हैं, ये मसला आप लोगों ने उसको बहुत बड़ा दिया, ये उसका है नहीं। अभी तक जम्मू कश्मीर में 10,000 ग्राउंड बन गए और बिना किसी परेशानी, ये एक ग्राउंड मुझे नहीं समझ आता ये बन क्यों, बनने को मैं इसको 10 मिनट में बनाऊँ, पर मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं वो रास्ता इख्तियार करूँ। 10 मिनट नमाज पढ़ के आया हूँ, उसकी कसम मैं डरता सिर्फ एक अल्लाह से, ना मैं किसी इंसान से डरता हूँ, ना मैं किसी अफसर से डरता हूँ, अगर आपको नहीं पता है तो पता करा लो मेरे बारे में, अगर आप प्यार से मिल के जगह छोड़ोगे ग्राउंड बनने को तो ठीक, नहीं तो ऊपर से लेके नीचे तक दुकानें हैं, मकान हैं,
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज ये सारी स्टेट लैंड, ये सारी स्टेट लैंड है, इसमें कुछ भी इधर उधर हमने, अरे खत्म क्यों करेंगे, मैं उसको सीज करके ऑक्शन करूंगा, किसी और यूथ को बेचूंगा, सरकार को पैसा आएगा, ये सरकार की जमीन है, ये सरकार की जमीन है, जिसकी दुकान है ये मत समझ। कल सुबह में नोटिस लगा के परसों टेक ओवर करके फिर नहीं ऑप्शन करके और ये सारा पैसा सरकार को जाए। या तो प्यार से आप लोग जगह दो और ग्राउंड बन लो, या चाहिए अगर आपसे वो नहीं होते जो मुझे आप मुश्किल ही लग रहे हैं तो फिर मैं अपनी कार्रवाई शुरू करूँ, क्योंकि मैंने इसमें रिपोर्ट तैयार कर ली है, रिपोर्ट के बिना मैं यहाँ नहीं आया। काले मेरी टीम ने एक पूरी रिपोर्ट बनाई है, हर जरे जरे का हमने हिसाब, फिर ये नहीं बोलना कि हमारे साथ उसमें फिर गरीब शरीफ अमीर कुछ नहीं, उसमें ना गरीबी में मानूंगा ना मैं अमीरी में, ये बात आप याद रखें। अगर मैं आप लोगों की सुनता हूँ, आप मेरे दफ्तर आते हो, मैं आपके काम करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं फिर आपने काम नहीं, मैं आज इसलिए यहाँ आया हूँ, आप लोग मिल बैठ के डिसाइड कर, चार दिन लो, पांच दिन डिसाइड कर लो कौन सी जगह आप यकजहती को छोड़ दें, ताकि ग्राउंड पे आज क्या डे है, आज है सर 3rd of November, तीन नवंबर जुम्मा, अगले हफ्ते सैटरडे था, आपको 7 दिन का वक्त है, 7 दिन तक जैसे मर्जी सोचना है सोचो, मैं अपनी सरकारी कार्रवाई जारी रखूंगा, अगर आपने किसी नतीजे पे पहुंचे हुए हो तो ठीक, नहीं तो जो सरकारी कार्रवाई है उसको मैं अमली जामा पहना, और जो भी बोलेगा सुनना मेरी बात, एक बंदा बोलेगा दूसरा बीच में नहीं बोलेगा, दूसरा बीच में नहीं बोलेगा, सानिस गामस मज वन तक डोड़ हथ कनाल द्राया सत कनाल द्राया इधरा खोल जाए सरकार अत मे उड़ खोल जाए सरकार पर अम पे सोई मांग जमींदार जमींदार सत्त घर शेठ घर खोल जाए सरकार युन कब्जा चाहे पांच मलर चाहे जो मलर या कनाल सोई मांग सोन जमीन आज द्रामुत फिलहाल चरह गामस मज यन घर तल चर चरह दी तुम कड़ित तुम्हु योर इन जरूरत कह रटो पान सह करो साफ बस ये जमींदार तरफ फाइनल बिल्कुल अगर नुकसान न कह अगर मकान आज कह वालोस ना दुकान आज कह वालोस ना तम पा बिल्कुल बिल्कुल एक मिनट ठीक मैंने क्या बोला बिल्कुल ठीक अगर तुम ये पी जा मशवर जान मकान वालो न कह करो ना बेगर कह चरह यल तथ मज बाग क्या सको खाली कर सोन जमीन यल तम पत अगर तुम पन बसान नज तुलो मकान तेजी ब्रोह ब्रो तथा मकान मे मकान मे दुकान सो कर गोड़ साफ और कोई सर मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुंतुम खैरा उम्मत उखरियत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ वतनहुना अनिल मुनकर वतूमुनूना बिल्लाह वकाल अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रा मिनकुम फलयुगैरु बीदी फलम यस्तति फबिलसानी फबिकल्बिही। इसमें ताई ब्रुकिन ओ सब ओ करनो ओए सब करियो कुरान पाक की आयत के तिलावत अच्छी मोहतरम मौजदा सन तहसीलदार साहब तहसीलदार वागुरा जीशान साहब नायब तहसीलदार साहब नाजिर साहब अच्छी चौकीदार साहब बाकी जुमा हजरात अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू सोई बरादरी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह मे कह कत करनी अर्ज आज ज्यादा छुम वन कह वह अगे सोन तहसीलदार साहब ग बाखबर आसन यम किन कि सानिस गामस मन अगर यूत बोड़ बार तनाज बनाव पत्मो त्रयो वो पे एक वजह पे बनाव जिसास त्रुवास मज ये नसन ग्राउंड बनावान नाले निंगले पे कंट्रैक्टर मेरा भाई होता है और पीर हलाल उसमें काम करता है और उसके बाद 2014 में जब फ्लड आया और फ्लड के साथ इसको सुनने दो मैं क्या मन से इसको सुनने दो तहसीलदार साहब हमारे पास
मैं कर तवाई कुरान पाक की आयत तिलावत कुंतुम खैरा उम्मतिन अल्लाह ने हमें इसलिए बनाया है खैर के लिए पूरे उम्मत को खैर के लिए बनाया है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास किन के लिए लोगों के लिए इंसानों के लिए मुसलमानों के लिए नहीं इंसानों के लिए मुसलमान लोगों के लिए ताकि यम करन खैरिच काम और बी वात बाकिन तैर वो वन मकसद कत तम पु जुवाहस मज ग्राउंड बनो अस जोदहस मान फ्लड सल्डस सर ग्लड के साथ चला जाता तम पु लड़के जे लगान तथ पत और बरदरी कल लड़कन सतान सुबह सह जमीन वाल सतु लम्बरदार एक्स लम्बरदार जो हमारा था उसका भाई का जमीन था वहां पे सो उस पांच फुट उसने वहां पे नहीं डाले। मैं खुद क्रिकेट खेलता हूँ बुशस की मैं एज ए कैप्टन उस वक्त था उस ग्राउंड में हमने खेला है। अशरफ भट्ट जो अभी आपके साथ सर बात कर रहे थे इनके पास भी वहां पे स्टेट लैंड थी चार पांच मलरे शायद गालिबन मुझे पूरा पता नहीं है चार मलरे या पांच मलरे थे उसमें हम खेल रहे थे उस टाइम पत् मसल ग फ्लड आवाज फ्लड टिल डेटस तय मसल सु और उकसाता कौन था इनको इन लड़कों को किसने उकसाया उस टाइम लंबरदार से जो एक्स लंबरदार साहब प्रूफ मेरे पास एविडेंस है वो चीज क्या आई विल गिव यू एविडेंस आई विल गिव यू एविडेंस विदाउट एविडेंस आई विल नेवर टॉक टू यू सर फिर ऐसा मसला हुआ और हमारा जो यूथ प्रेसिडेंट जो मेरा था मैं वाइस प्रेसिडेंट था उस टाइम मुझे वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया मेरा यूथ प्रेसिडेंट जो था उसको फिर जेल उसको कोर्ट जाना पड़ा सर वो खुद उसने लड़ा उस टाइम मैं भी उसमें मुलव्वस था मेरा जो ब्रदर इन लॉ है वो भी मौजूद है यहाँ पे मैंने खुद फीता लिया था हाथ में अपने जमीन मेरा जमीन है वहां पे कुछ मल रहे मेरे बाप के नाम पे नहीं है वो फ्लड का है वो स्टेट लैंड है मैं रोट तथ नसन फीत बी मेन ब्रदर इन लॉ नजीर अहमद भट्ट और मुझे फिर बाद में डांटा गया लड़ाई झगड़ा हुआ वहां पे ऐसा मसला हुआ फिर जब इनने पांच फुट नहीं छोड़े वहां पे इसका भाई था वो लंबरदार का एक्स लंबरदार का भाई था वो पांच फुट छोड़ने के लिए वो तैयार ही नहीं था ये किसके साथ चला गया फिर अपने भाई के साथ फिर क्या मसला हुआ छोड़ो फिर जो हमारा जो प्रेसिडेंट था यूथ का एजाज अहमद मीर अल्लाह पाक की कसम उसको 50,000 रुपया लगे खुद को कोर्ट में उस मसले को सॉर्ट आउट करने में छुड़ाने में उसका भाई है वो ठीक है सर फिर क्या मसला हुआ 2021 में इनने नए सिरे से अब क्या हुआ कि नए सिरे से इनने कोशिश की हमारे पास ग्राउंड होना चाहिए मैं भी ग्राउंड के साथ हूँ था भी और है भी क्यों मैं खुद क्रिकेट खेलता हूँ मैं खुद नौजवान हूँ मेरे पास क्रिकेट सामान पड़ा हुआ है घर में 20,000 बिल्कुल बिल्कुल मैं भी चाहता था हर एक चाहता था ग्राउंड होना चाहिए हमारे पास क्योंकि ऊपर से नहीं मुझे पता ये भी है सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारे अमित शाह जी ने हर एक पंचायत में ये मैसेज फॉरवर्ड की है कि हर एक पंचायत में एक ग्राउंड होना चाहिए मुझे पता है इस चीज का सारा मैं जानता हूँ फिर ऐसा मसला हुआ 2021 में इनने जबरन बरादरी के तौर नहीं मुझे पता है इनने क्या किया है यहाँ पे सारा कुछ वो भी मुझे पता है सर इमो कर काम आज बरादरी तुम बुलव दुब तुम त्राव ओड बुन किसका डालते वो भी स्टेट लैंड थी इमन करान काम बनिम जमींदार तुम वनान गरा त्राव पत्स वनान त्राव नम ग तौर वसन ये इन करो इथ बहरहाल फिर क्या लास्ट में क्या मसला हुआ 2021 में इन्होंने जबरन वहां पे जाके जो नजार वहां चौपान जिन बिचारों को वहां पे वो सब्जी उगाते हैं तो ये कहा कि हम वहीं ग्राउंड बनाएंगे पर्टिकुलरली इशू वहीं बनाया इन्होंने रुबे काबा की कसम लानतुल्लाह अलल काज़िबी और फिर ऐसा मसला हुआ 3 सालों से वो बेचारे परेशान है हमने ये सोचा कि हाँ ठीक है इन्हीं के पास तो स्टेट लैंड है नहीं पूरे गाँव के पास स्टेट लैंड है और घास चराई भी है इनके पास भी है एक्स लंबरदार के पास भी है तो क्यों ना हम घास चराई भी निकालें क्यों ना हम स्टेट लैंड भी निकालें ताकि जो आगे डेवलपमेंट होगी हमारे गांव में ये तो पूरा जमीन जो है इसको डेवलपमेंट में हम तब्दील करेंगे
लेकिन इनने पर्टिकुलरली यही इशू बनाया। फिर क्या मसला हुआ, इनने अपने तरीके से डिफेंड किया। ये जो चौपान और नजार जिनका जमीन है वहां पे, इनने अपने तरीके से डिफेंड करना शुरू किया। रिपोर्ट लाया जिलदार से, तहसीलदार साहब से, बीडीओ साहब से या कहीं और गए। फिर ऐसा मसला हुआ लास्ट पे, तो इनने लिख के लाया है कि हमें वहां पे ग्राउंड बनाना है। अथॉरिटी भी मिली इनको, लेकिन उसमें लिखा है कि 50 फुट, फ्लड वालों ने लिखा है कि 50 फुट हमें निंगली से अंदर तक 50 फुट छोड़िए फ्लड का। तो फिर इरिगेशन का 16.5 फुट है गालिबन उसमें, पूरा 15 फुट। अगरचे उसकी लेंथ या ब्रेड 200 फुट है एक जगह, एक 100 फुट में 200 फुट उसकी ब्रेडथ है, और बाकी जो लेंगथ है और ब्रेडथ है वो 100 फुट है, 75 फुट है, 150 फुट है या 25 फुट है लास्ट पे। सर मेरा सवाल है इनसे, ये मेरे भाई है, हम आपस में कल एक दूसरे के साथ हमें उठना बैठना है, हम एक दूसरे को कंधा भी देना है जब इस दुनिया से चले जाएंगे, क्या वहां ग्राउंड हमारे लिए ठीक रहेगा? ये मेरा मशवरा इनसे, मैं इनसे कहना चाहता हूँ, क्या तट बनिया ग्राउंड आज, तट बनिया हुआ आज तेल ग्राउंड पर मां बनिया? मगर ये मशवरा, ये मशवरे की बात है, ये दरबार की हमने गोडिश की कहा था, अगर इस पत्थर बेमा हंगन बरहन मिस की, हमने ऐसा मतलब जिंदगी में पहली बार मैंने देखा है गांव में ऐसी बर्बादी हुई है। हमारे समरदार पेड़ कलंतरा में काट दिए गए, वो भी स्टेट लैंड है, ठीक है, लेकिन कलंतरा वालों को हम नहीं दे सकते क्योंकि वो लाइन हमारी है मुकाम की, कछुआ मुकाम की। कलंतरा वालों ने वहां पे स्कूल बनाया है, वो किसका है जमीन? स्टेट लैंड तो है लेकिन लाइन तो कछुआ मुकाम की निकलती है। कछुआ मुकाम तो अपनी वो जो जमीन है वो तो हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्होंने सपोर्ट किया कलंतरा वालों को, कैसे मुझे पता है, मुझे सारा कुछ मुझे पता है। इन्होंने कहा देखो सर, मेरी बात हमारे सरपंच साहब ऐसे होने चाहिए सर, मैं इन चीजों में नहीं जाना चाहता। जी सर मेरा पॉइंट है, मैंने आपको दो चीजें रखी, मैं समझ गया आप क्या बोल रहे हैं। जी सर, मैंने आपको दो चीजें रखी, या आप यकजहती करके मसला हल करो। सर मैं आपको कैटेगरी के लिए कहता हूं, सर मेरी एक रिक्वेस्ट है, लास्ट सर आज का मसला हल, आज जो बांड पेट कन गांव तास पेट चा ऐसे घास चल गई वारिया गास चरे वारिया बेचे नाला बगैर ग्राउंड हन बने तुम मर्द वे नजर सह गास चरे सास चरे सी गास चरे मैं जमीन इनको सच सच बोलना इनको कड़वा लगता है ना सर, मुझे क्या लगे ग्राउंड के लिए ऊपर से नालस सहलाब ग्राउंड मसल हेर पे बन तो जमीन ये सुटेबल गनान कोई पॉइंट हमने नहीं रखा है कि इधर बनाएगी। नंबर एक, नंबर दो, अभी जो पंचायत आई है मुझे पंचायत की जो बिल्डिंग बनानी है उसके लिए मुझे जमीन चाहिए, वो रेनू का काम है, वो कहाँ पे डिसाइड उसको करी। और एक फायर स्टेशन का मसला है, वो का हम नहीं बोलते, हम बोलते मसला है, लेकिन पंचायत के लिए मुझे जमीन आप दे दीजिए। आयशा जी क्या दोनों जाए घास चरो सर नो सर, जब तक कागज नहीं आएंगे उसके प्रॉपर चैनल के थ्रू, मेरी आप सबसे इल्तिजा है सरकारी लैंड पे कोई बिल्डिंग नहीं बनाएंगे और सरकारी पैसे से, क्योंकि जब तक हमारे डीसी मैम की तरफ से हमें हिदायत नहीं आएगी, क्योंकि हमने कागजों पे लैंड ऑलरेडी वेकेंट दिखाई है जी। तो आप लोग खुद ही चले जाते हो, खुद ही बनाना उसमें आज से मैंने ऑलरेडी एक लेटर भी लिखी है, जो भी कुछ बनाना होगा एक प्रॉपर चैनल है जिसमें रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, हमारी डीसी मैम उसकी डिप्टी कमिश्नर हेड है एक्विजिशन में, हम उसमें उनको पूरा साथ देंगे, मगर हमारे बिना किसी भी लैंड को खुद ही आइडेंटिफाई नहीं करना। ये आप याद रखेंगे सारे गाँव वाले छोटे बड़े, कोई भी जमीन स्टेट लैंड हो या घास अपनी मलकियत देना चाहते हो किसी डिपार्टमेंट को दे दो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर घास चराई और ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट की लैंड है, इसको विदाउट हमारी इंटीमेशन और हमारे डिमार्केशन कोई खुद ही प्लान मत करना, क्योंकि जब तक मैं तहसीलदारों में काम नहीं होने दूंगा। ठीक है सर, नहीं ताली की बात नहीं है, सुनिए ये रूल है, इट्स अ रूल ऑफ द लैंड। अफसर बैठे हैं हमारे सीनियर अफसर, वो हमें हिदायत देंगे, हम काम करेंगे, हम यहाँ रोकने के लिए, मगर हाँ मगर डॉक्यूमेंट थ्रू प्रॉपर चैनल इसमें तरीका होता है जिस डिपार्ट इधर सुनिए डिपार्टमेंट लैंड रेवेन्यू के पास है, ओ भाई साहब
लैंड का कस्टोडियन रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, इसका जो डिपार्टमेंट जिसको भी बनाना है, चाहे वो सोशल वेलफेयर है, हॉर्टिकल्चर है, आरडीडी, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, वो इंटेंडिंग डिपार्टमेंट होता है। वो एक दरखास्त डीसी मैडम की तरफ रजू करेंगे कि हमें जी जमीन चाहिए, उसके तहत हमें चिट्ठी आएगी कि लैंड आइडेंटिफाई करके दो, ताकि कल कोई मसला ना हो जैसे आपके मसले, ताकि उसको हम प्रॉपरली निशानदेही करके और वही लैंड निशानदेही करेंगे जहां कल बनेगा, ना कि फिर आप लोग आपस में लड़ते बैठो, है ना। तो रही ग्राउंड के मसले की बात, अब हम इसको अपने लेवल पे हल करेंगे। मैं सिर्फ आज यहाँ इसलिए आया था आप लोगों का जहन समझने के लिए, राय लेने। मौली साहब दर्जे अवल, मेरे लिए मौलवी के लिए बहुत एहतराम है, मैं आपको बता दूं, चाहे जो जब मौलवी बोले तो कोई कुछ नहीं बोले। मौली साहब बोले, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मोहतरम मुकाम जनाब तहसीलदार साहब, बाकी यम जन इहंद साथी छ, यम बरादरी छ, बहुत सारनी हुंद यहाजी बहुत सारनी हुंद यहाजी इंशाल्लाह खैर का शुक्र गुजार। अलबत् तहसीलदार साहबन सठा मशहूर इन हालात मज तशरीफ सानि बस्ती मं लकट मकट अख बस्ती सी बस्ती लकट मकट बस्ती हमो दु हफ्त तुह मोहलत सरसी बराबर बहुत मे बरादरी हूं नफर मे भी यहाँ का ही बाशिंदा हूँ मे हक कत कर बहुत शहरी बहुत इमाम सब अलग चीज बहुत शहरी मे इत हक कत कर सान लकटन तिंद खुद मे ज्यादा हक कत कर लिहाजा गामच बुर्बती मह करू गामच खराबी मह करू अकिस मोलू रथ कह ये सरपंच सब तबक अट बरदर नंबरदार सबक मे तुम जबरदस्त एहतराम तो बहरहाल तहसीलदार यानी तहसील मालिक तो बहुत तुम सारे पन्न तरफ जी तौर गुजारिश कर बहुत मौलवी बहुत इमाम अकिस सौ इतफाक थो इतिहाद थो गाम मह करू वजार कह बर लकुट मकुट गाम बाकी गामन कुन वो कलांतरा को देख कलांतरा गाँव की तरफ देखो बांडी पायन की तरफ देखो कलांतरा बाला की तरफ देखो तत् कत्या बड़ महनी तम कत्या रईस तम कोत तम जमीन अल्लाह ताला सोजमुत हाँ तम कल फटवान कह ये सी लकड़ बच यानी ये हमारे बच्चे हैं या छोटे भाई हैं आदि हमारे मतलब मेरे भाई भी लगते हैं और बच्चे भी हैं लिहाजा अगर ग्राउंड जरूरत ग्राउंड जरूरत यह हको ना तहसीलदार साहबन सठा मशहूर छुस बहुत जाती तौर अगर अम तुम सत् दौ दिनों तुम क्या सोरे यहां ये वनस कल फाटन पान तुम हफ्त मशवर तुम क्या गामस मज क्या अगर कंस मकान तमिस क्या गिराव अगर सू तम तम तथा रोप लचपुत रोप लोगमुत कान कहे ये जमीन अस जरूरत तीस करो खर्च बाकी अगर बचाओ सोरे गाम क्या गबाह तो बर्बाद मतलब तुम क्या सरस गामस यहां यानी फान कर नुकसान कर सरस गामस अत सो ना कह तुम क्या लगे मोन वन बहुन अत सोरे गाम कर वजार सरस गामस वालों तुम रात ना तम करू कह तहसीलदार मौजूदगी मह सब वन तुम कि तुम करू मशवर तहसीलदार सठा मशहूर जी तौर अम दि तुम मोहलत हफ्त बेकिस बटवार तय गो बटवार बटवार ठ दो वही अजक दो वर तोतान करू मशवर कत ग्राउंड बनाउन हालांकि वो सरकारी तौर तानी यह जरूरत अख नई जमान जरूरत प्ले ग्राउंड तुम्हारे फर्ज तो सुनत चुनिए बहुत इस्लाम जाना नी ग्राउंड फर्ज नुन थे इस्लामस मह लिहाजा तो अगर तुम ग्राउंड जरूरत सो करू मशवर सूत जरूरत आुत सोरे गाम गोस मुलवस ग सरस गामस गोस तकलीफ वात हाँ अत पे करू मशवर ये दियो लगू फुतवा सारी कह हफ्त करू मोहलत खूनी रिश्तेदार ईमानी रिश्ते इस्लामी रिश्ते पान वो बहुत ब्लड रिलेशन पान वो गुलाम नबी लोन वो तम कर कत अमिशर यानी यह खानदारि यह बोय ये ब्लड रिलेशन पान वो इस्लामी रिलेशन गमानी इस्लामी क्या वालो अकिस रात क्या करो अकिस तकलीफ तुम करू मशवर तहसीलदार सब गई खुश न अमिस ग दिल खराब गपन ना ठीक लूख रुत लूख इन अकिस यह रथ वालान कहें खून वालान कहें नज तहसीलदार बाकी मुलाजिम बहुत जी तौर मशहूर यह इमोन यन तशरीफ यह जियारत यह सान खत रहमत हजरत बाबा फरिश्ते रहमत यह जमीन से
عید گاہ یہ پبلک پارک ہے پبلک پارک نہیں ہے یہ عید گاہ جدید ہے کم تم آپ لوگوں پبلک پارک نہیں ہے یہ بابا فشتر صاحب کی زمین ہے اس کی لینڈ ہے یہ یعنی یہ بنو اس عید گاہ یہ سانہ خطر عزت اس بیٹھ یہ لہذا کرو مشورہ مین گزارش تحصیلدار صبس تھی مقام برادری سو پن طرف ست امام جامعہ گزارش کر مشور کرو اس کیا رو اس کیا گئی رسکشی پان ون اس کیا سندس خونس زاگان اس کیا مجلس عزتس حملہ کران عزتس پہ اچھا کھانا زٹ تو کوس چھ کہین کیا رو اس حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم میون امتی کیس نان زٹن عزت کر مان لپٹن پہ شفقت کر ہاں سہ میون امتی لہذا کیا رو اس لکٹ مکٹ بستی چول ہاتھ مشکل تحصیلدار صاحب مشکلن چول ہاتھ سون گام لہذا کیا رو یت سنس گامس اس پہ اتفاق احتیاط کر اس پہ مشور کر ہفتہ دان محلت تحصیلدار صاحب ات پہ ات مزید غور فکر اتنی کتنس روز گراؤنڈ یعنی مناسب تتنس بناو باقی زمین کیا گراو باقی مکان کیا گراو دکان کیا گراو لہذا ربنا تقبل منا انک انت الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین براوند کریم آز کر سان گناہ کبیرن گناہ صغیرن مغفرت یا اللہ اس برادری سنچ مقام برادری بڑی خدایا سان بڑن گنہن لٹن گنہن کر مغفرت سان گناہ سان اب سان ابن کر ستر یا اللہ اس کر اتفاق اتحاد عطا یت برادری کر اتفاق اتحاد عطا اس بنا اکھ سن خیر خواہ اس بنا پردگار اکھ سن ہمدرد تہ غم گسار یت برادری مز کر اتفاق اتحاد عطا بپاس حضرت رسول خدا یا اللہ اس کر ہدایت کامل عطا اس کر عقل سلیم عطا اس کر اتفاق اتحاد عطا وسیل الانبیاء حضرت بابا فرشتہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ. ہاں بتاؤ جاوید. جی سر میں نے پہلے پرمیشن لی ویڈیو سال سے پھر میں یہاں ہے. ٹھیک. معزز و مکرم تحصیلدار واگورہ, نائب تحصیلدار امام جامعہ اور جتنے بھی ساتھی آپ کے ہیں اور ہماری برادری کے سارے لوگ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر سلان کوشچن ویسان کا مسئلہ حل کر ساری اس گڈ پٹھ مطلب یہ گاؤں اکٹھا تھا یہ اس نے یہ رنجش کین یہ گیپ اس نے کین لیکن اگر فار ایگزامپل سر میں اگر کروں گا ایک کام بہ کر مے اس پانس زمین اس 10 کنال یا 20 کنال یا 30 کنال ملکیت کے باس ملازم کے مے اس رپس 50 60 ساس تن کھتے دو چیز مے اس مالس تی وان شلچ مے اس سٹیٹ لینڈ تے مے اس دہ چرائی تے اور اس کے بغیر مے اس پیڑی لینڈ تے سر ساری چیز مطلب میری انکم مے اس ورس 10 لچھ 10 لچھ 15 لچھ انکم تو اتی اس بیا کا کمیونٹی تمن اس فار ایگزامپل مطلب تم آسن مزور سر لیبر ہوں گے تمن نش فار ایگزامپل اگر زٕ کنال آسہِ ترٛےٚ کنال آسہِ یا اکھ کنال آسہِ پتہٕ اگر فار ایگزامپل تمن ساتہٕ شُرۍ آسن ترٛےٚ شےٚ یا ٲٹھ سُہ کرو پراپرٹی لینڈ اگر تمن کنال آسہِ سُہ کرو ڈِوایڈ یا زٕ کنال تہِ آسن سُہ کرو ڈِوایڈ تتٮ۪ن یِمے مَلرٕ تِمن نِش اگر مَلرن منٛز آسہِ سٹیٹ لینڈ یا گاچھ رٲے فار ایگزامپل ہُمن نِش آسہِ فار ایگزامپل تمن آسہِ کنالن منٛز کنال وٲڑۍ کڑن مَلرٕ والٮ۪ن تو سر رِیکشن تو بنتی ہے یہی گٔے دیکھو جاوید دیکھو میری بات میں نے آپ کو پھر بتایا جی جی سر امام صاحب نے بھی یہی بات یا تو آپ مل کے ڈیسائیڈ کرو ادر وائز رانگ از رانگ جی سر پھر میرے لیے کسی کے پاس 50 کنال ہے یا مرلہ ہے یا آدھا مرلہ ہے کوئی نہیں بچنے والا پھر مجھے کوئی اعتراض نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں ٹھیک ہے سر چاہے پر دکان ہی یا مکان رہنے والا نہیں نہ مجھے یہاں کوئی انٹرسٹ یا کچھ بھی نہیں چلے گا مگر ویسے لوگ ہونے چاہیے مجھے نہیں پتا میں آپ کو پھر فائنل بتا کے جا رہا ہوں غلط جو ہے وہ غلط دیٹ ول ناٹ لیجیٹیمائز کسی بھی حالت میں کسی نے کوئی غلط پکڑا ہے بٹ فار ناؤ ایک ڈپارٹمنٹ کو گراؤنڈ کے پیسے آئے ہیں اور جو آپ بہبودی کے لیے جو ہم چاہتے ہیں یوتھ کے لیے فی الحال میں اس مدعے پہ زیادہ سٹریس دے رہا ہوں متوجہ ہوں اس لیے آپ سب مل کے ڈیسائیڈ کرو وہ پہلے دو گے یا میں اپنی کاروائی پہلے کروں وہ آپ لوگوں کی مرضی ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کیونکہ یہ
दुनिया, हम मुलाजिम, ये सब लोगों, आप ही लोगों का है, हम कोई ऊपर से नहीं पैराट्रूप हुए हैं। मगर उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है कि सरकार का हुक्म, अगर सरकार की तरफ से हुक्म आया है कि इस इलाके में एक ग्राउंड बनाना है, वो बनाना जिसको वागुजार पैसे भी हुए हैं और जिसकी अप्रूवल हमारी डीसी मैम ने दी है और सरकार ने मिलकर डिसाइड किया कि नहीं, और खुदा ना खास्ता कोई गलत चीज नहीं बन रही, या आपके बच्चों के लिए जो छोटे बच्चे हैं वो कुछ सीखेंगे, वक्त शाम को जो वो इन दुकानों पे बैठेंगे, पेड़ों के नीचे बैठेंगे, नशा करेंगे, वो वहाँ खेल के अपनी एनर्जी को एग्जर्ट करेंगे, फिजिकल जितना ही फिजिकल एनर्जी एग्जर्ट होगी उतना उनका फ्यूचर अच्छा ब्राइट होगा। आपने अपना वक्त निकाला है, बुजुर्गों ने, बच्चों के अब दिन है, पहले टाइम होता था सारे मजदूरी करते थे, पका, मगर वो आजकल सोन शोर करा, तो उनको फिजिकल एक्टिविटी बहुत जरूरी है, और फिजिकल एक्टिविटी जो बीमारियां हैं, जो पोल्यूशन है, कोविड हुआ, इसमें आपका फिट रहना बहुत जरूरी है, तो बच्चों के लिए ग्राउंड होना बोल रहे हैं, और इसीलिए आप सब, चाहे आप किसी भी, आप ना बनाने वाली पार्टी से हो, बनाने वाली पार्टी से हो, मुझे उसे कोई लेना देना नहीं, मेरे लिए आप सब मुकाम का एक अवाम, मैंने आपके सामने एक तजवीज रखी है कि आप अपने हिसाब से करो, आप नहीं करोगे, आप ये मत समझना कि मैं नहीं करूंगा, मैं करूंगा, और आप सब जानते हो मैं इस डिस्ट्रिक्ट में पहले भी काम कर चुका हूं और कैसे करता हूं, मगर मैं नहीं चाहता हूं फिर आप लोगों को तकलीफ हो जाए। सर ठीक है, अगर ऐसे बरादरी में डिसाइड किया तो आपके पास इसमें ये है ना, इसमें आपको इस साइड से भी दो बंदे इस साइड से हो, दो बंदे उस साइड से है ना, सानी तरफ ये एग्री गलबत ग्राउंड पे क्या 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 फर्दर अलबत् ग्राउंड बाक सानी तरफ कहीं ऑब्जेक्शन कहाँ हो तुम, इधर हो खड़े, सुनो यहाँ क्या बात कर रहा हूँ मैं। हाँ ग्राउंड आपका बनाना है, है ना, जमीन किसने आइडेंटिफाई की है, जमीन पंचायत ने किया, कहाँ पे, वो चौपाल माना है, कैसे बंद करो प्लीज, मोबाइल बंद करो प्लीज, दो मोबाइल कैसे तो नाजरीन लाइव नशरियात हम आपको बराह रास्त इस वक्त कछवा मुकाम से दिखा रहे हैं, जहां पर एक लॉन्ग पेंडिंग डिमांड थी ग्राउंड के हवाले से, यहां पे एक खलीज जैसा बहरान बन चुका था, लेकिन आज जो है तहसीलदार वागुरा की प्रेजेंस में जो है उन्होंने यहां पे एक अवामी दरबार का मुनक्कद कराया है, और जिसमें उन्होंने जो है लोगों से साफ साफ ये कहा है कि आपके जितने भी मसले मसाइल हैं वो जो है बिला झिझक हमें बताएं, और हम कोशिश करेंगे आपके मसाइल जो हैं वो हल, उनका कोई ना कोई हल, जायज़ हल निकले, और साथ साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि लोगों को, इस गांव के लोगों को ये इस बात पर भी जोर दिया है कि आपस में गाँवों में जो है एक इख्तलाफात ना उठाएँ, बल्कि एक इत्तेफाक से अपनी ज़िंदगी बसर करें, और ये एक अपने आप में एक सवालिया जो है, एक बहुत बड़ा जो बयान हम जिसे मानते हैं, क्योंकि तहसीलदार साहब का ये कहना है कि यहाँ पे आप जो है कोई खलीज ना उठाएं, यहाँ पे इत्तेफाक से रहें, अपनी ज़िंदगी जो है वो इत्तेफाक से, इत्तेहाद से जो है वो बरकरार रखें, और कहीं ना कहीं ये मामला जो है जो पिछले डेढ़ साल से पेंडिंग था वो कहीं ना कहीं अब सुलझता हुआ जो है तहसीलदार वागुरा की जानिब से जो है वो नज़र आता हुआ दिख रहा है। फिलहाल आप बने रहिए आर एन ए के साथ, क्योंकि लोगों की एक कसीर तादाद ने जो है यहाँ पे जो है वो शिरकत की है, और लोग जो है यहाँ के लोग एक दूसरे से जो कहीं ना कहीं जो है इख्तलाफात रखते थे, लेकिन जो एक किरदार आज अदा किया तहसीलदार वागुरा जीशान साहब ने, वो जो है अपने आप में, मैंने पहले ही कहा कि वो एक ऐतिहासिक जो है वो वहाँ पे उन्होंने एक फैसला दिया है, क्योंकि जिसमें लोगों को जो है आपस में पहले जो लोग सेटिस्फाइड नहीं हो रहे थे एक दूसरे की बात पर, लेकिन जो किरदार आज इन्होंने अदा किया है तो दाद देनी होगी यहाँ पे तहसीलदार वागुरा की।
तो हम कोशिश करेंगे यहाँ पे तहसीलदार साहब से भी बात करने की, तो उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि वो आखिर इस हवाले से क्या कहते हैं। फिर यहाँ क्यों आ गए? मुझे कहाँ करना है जो है हम आप बने रहिए आरएनए के साथ, क्योंकि अभी जो है एक ऑफिशियल बाइट जो है हम कोशिश करेंगे तहसीलदार वागुरा से जो है वो लेने की। तो फिलहाल आप बने रहिए आरएनए के साथ। हमने पहले ही कहा कि यहाँ पे जो आज किरदार जो है तहसीलदार वागुरा जीशान साहब की सदारत में जो है उन्होंने जो एक अहम फैसला यहाँ पे लिया है, क्योंकि बरादरी जो है एक दूसरे के साथ सेटिस्फाइड हो गई है और वो इंटरवेंस जो है यहाँ पे आज तहसीलदार वागुरा की जानिब से देखने को मिली है और उन्होंने इस बात पे भी जोर दिया। हम कोशिश करेंगे सर आज यहाँ पे जो है एक अवामी दरबार जो है इजलास आपने बुलाया था, क्योंकि देखा जाए कि पिछले 1.5 साल से यहाँ पे एक किस्म का इख्तलाफात देखा जा रहा है, तो हम इस बात को भी जानते हैं कि आज आपने यहाँ पे जो है लोगों को जो एक इत्तफाक से रहने की जो है वो हिदायत दी है और कहीं ना कहीं ये मामला पहले सुलझता हुआ नज़र नहीं आ रहा था, क्योंकि बीच बीच में यहाँ पे रस्साकशी भी हुई, लेकिन आपने जो यहाँ पे किरदार अदा किया है वो एक ऐतिहासिक किरदार है, वो जो है पन्नों में याद रखा जाएगा। तो क्या कुछ खास था इस अवामी दरबार में, उस हवाले से आप हमें बताएं। देखें ये एक नियाबत भी है कच्छू मुकाम, तो हमारा ये था कि लोगों से मिलें। मैंने ज्वाइन किए हुए 3 महीने हुए, तो मैं सब नियाबतों में जाकर आया हूँ, सब लोगों से मिला हूँ, उनकी बातें सुनी हैं। तो एक नियाबत थी जिसमें मैं अभी नहीं आया था, जहाँ मैं लोगों को सुनना चाहता था। और कुछ टाइम से जब से मैंने ज्वाइन किया था तो एक मसला था यहाँ एक ग्राउंड का, जो इनके आपस में होता रहता है, हर गाँव की ये बात है। तो इस बारे में मैंने मुनासिब समझा कि फ़र्स्ट हैंड अप्रेजल ही लूँ, क्योंकि दफ्तर में बैठ के शायद मैं वो सब चीज़ें ना जान पाता जो मैं आज जान पाया हूँ, क्योंकि वहाँ सिर्फ चंद लोग ही आते हैं, कोई 2-3, कोई एक साइड से, कोई दूसरे साइड से। तो आज पूरा गांव लगभग मुझे लगता है सारे थे और सारों की जहनीत सुनने का मौका मिला, तो कुछ आइडियाज़ हुए कि हमें क्या करना चाहिए इस गाँव में। और जो आपने भी कहा कि थोड़े इख्तलाफ हुए हैं, बिकॉज़ हम सब इंसान हैं और हम इसी गांव के रहने वाले हैं और मैं यहां नहीं चाहूंगा कि आपस में लड़ें छोटे छोटे मुद्दों पे और ज़मीनों पे, क्योंकि अभी रिसेंटली एक ऐसा मुद्दा हुआ था जिसमें ये लड़े थे। तो मेरा वही कोशिश है कि आपस में ना लड़ें, प्यार से रहें, इतफाक से रहें और जो डेवलपमेंटल काम है उसमें कोई बाधा ना आए, बिकॉज़ अभी जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है अंडर द लीडरशिप ऑफ लेफ्टिनेंट गवर्नर CS सर और DC मैम, हमारा कोशिश है कि जितने भी डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं वो किसी छोटे हिकअप्स की वजह से ना रुकें। तो उसी सिलसिले में हमने कोशिश की है यहाँ बात करने की और हमारे साथ यहाँ जामिया के इमाम थे, तो मैंने उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने साथ दिया, क्योंकि ऐसे मामलों में यूजली हम इमाम साहिबान को इन्वॉल्व नहीं करते हैं, मगर आज मुझे करना पड़ा क्योंकि यहाँ के लोग काफ़ी गुस्से में थे, आपस में भी इनकी काफ़ी रंजिशें थी, तो मुझे लगा कि अगर इमाम साहब साथ रहेंगे तो शायद मेरे लिए बहुत फायदेमंद रहेगा और वाकई वो फायदेमंद रहा। 3 सालों की इनकी डिमांड है कि ग्राउंड बनना चाहिए, लेकिन अभी तक उसकी डिमार्केशन नहीं हुई, क्या डिपार्टमेंट का फॉल्ट है? नहीं, फॉल्ट किसी का नहीं होता है, इट इज जस्ट सिचुएशंस एंड द टाइमलाइंस व्हिच थोड़ी सी इश्यूज। अब देखिए, अब लोगों के भी सबके बात सुननी है, आप यू कैन नॉट कम एंड प्रिवेल ऑन एवरीबॉडी, तो लोगों का सुनना है, उनके क्या मसले हैं, क्या मसाइल हैं, सबको सुनना है, तब जाके डिसीजन होना है। और आज हमने लोगों को बता दिया है कि आप एक हफ्ते के अंदर अंदर मिल बैठ के गांव के अंदर, क्योंकि गांव की ही ज़मीन है, हमारी ज़मीन तो है नहीं, गांव की ज़मीन है, पंचायत की ज़मीन है, और इसको मिल के डिसाइड करें। और अगर हफ्ते में ये नहीं करते हैं तो फिर हम सरकारी तौर पे इस पे कार्रवाई करेंगे और जहां पे भी बनाना होगा वो बना के रहेंगे। सर, यहां के मुकामी लोगों का ये भी कहना है कि ये सारे प्रोजेक्ट्स यहां पे आए हैं, जैसे कि फायर एंड एमरजेंसी सर्विस यहां पे आई है और यहां पे पंचायत की एक बिल्डिंग आई है और यहां पे पब्लिक पार्क्स जो है वो आए हैं, लेकिन लोग चाहते हैं कि यहां पे डेवलपमेंट हो, लेकिन लोग साथ साथ में ये भी कहते हैं कि यहां पे लैंड है, लेकिन इतनी ताखीर जो है वो काम में क्यों हो रही है? अगर इनके पास देखिए, जैसे फायर सर्विस के लिए आपने कहा, फायर सर्विस के लिए लैंड आइडेंटिफाई हो चुका है और उसके कागज भी मूव हो गए हैं, तो जो ही वो वेट हो जाएगा। मैंने फिर आपको कहा कि आप खुद लैंड नहीं ले सकते हैं, सरकार में एक तरीका है, इसको एक कागज से उतारा जाता है, दूसरे कागज पे दिया जाता है, क्योंकि अभी जो जमीन है वो या स्टेट लैंड है या गाशराई है, तो इसके हक इख्तियार हमारे अफसरान जो आला अफसरान है उनके पास है। जब यहां से कागज जाएंगे तो वहां से हुक्म आएगा कि आप इस जमीन को इस फलाना डिपार्टमेंट के नाम दो, ताकि कागजों पर उसको उनके नाम पर भी किया जाएगा। इसीलिए वो सारी कार्रवाई चल रही है, उनके जो खाका दस्ती हैं, जमाबंदियां हैं, गिरदावरियां हैं, वो उन फाइलों के साथ चली गई हैं और जो ही वो सारा अप्रूवल्स आ जाएंगे और लैंड ट्रांसफर्स हो जाएंगी, उन प्रोजेक्ट्स पे भी काम शुरू हो जाए। सर, एक आखिरी सवाल मेरा रहेगा, क्योंकि आप इलाके में जो है जब से आपने यहाँ पे
जो यहाँ पे तहसीलदार का ओहदा संभाला है, अक्सर देखा जाता है कि 24 घंटे आप जो है लोगों के बीच में रहते हैं, हर एक गांव का आपका दौरा रहता है, यानी कि आप लोगों के टच में 24 घंटे रहते हैं। तो मुकामी लोगों के लिए या जो आपके ज्यूरिडिक्शन में आते हैं उन लोगों के लिए आपकी किस तरह की मैसेज रहेगी, क्योंकि जब से आपने ओहदा संभाला हम ये भी ऑन रिकॉर्ड कहना चाहेंगे कि लोगों ने कहीं ना कहीं जो यहाँ पे है वो राहत की सांस ली है, सर उनके लिए क्या पैगाम रहेगा? ऐसा कुछ नहीं है, मुझे इस चीज की तनख्वाह मिलती है, सरकार मुझे काफ़ी अच्छा अमाउंट देती है, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है ये सारा काम करना, मैं कुछ एक्स्ट्रा नहीं कर रहा हूँ, ये तो मेरी ड्यूटी है, इट्स इन माई रजीम, मेरा जो ड्यूटी का प्रोटोकॉल है उसमें है। बट एक चीज़ है, लोगों से मेरी रिक्वेस्ट कि आज हम प्रिवेंटिव विजिलेंस वीक कर चल रही है, कि अगर आपको कहीं करप्शन की कंप्लेंट है या अगर आपको लगता है कोई आपको सता रहा है, कोई तंग कर रहा है, तो हमारे दफ्तर खुले हैं और मेरा जो ऑफिशियल नंबर है यहाँ का वागुरा तहसील का वो भी अवेलेबल है, 10 सुबह 9 से लेकर शाम के 10 बजे तक, तो आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं। और मुझे बड़ी खुशी है इस चीज़ की कि जितने भी अफसरान इस टाइम तहसील वागुरा में, सब बेहद अच्छे से काम कर रहे हैं, सब अपनी अंजाम अच्छे से फर्ज अदा कर रहे हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर वाले हों, हॉर्टिकल्चर वाले हों, या वो क्योंकि जो हमारे डिप्टी कमिश्नर मैम हैं उनके क्लियर डायरेक्शंस हैं एट द तहसील हेडक्वार्टर बींग तहसीलदार, हम इनका रिव्यू लेते रहते हैं, तो आई एम वेरी हैप्पी, सब ठीक चल रहा है। लोगों से बस गुजारिश है आपस में इतफाक रखें, अगर आपको लगता है कहीं कहीं खिलाफ वर्जी हो रही है या उनके हक खिलाफी हो रही है, तो कानून है, हम हैं, आप हमारे पास आए, अगर मैं नहीं करता हूं तो मेरे ऊपर एसीआर साहब हैं, एसीआर साहब नहीं करते हैं तो एडीसी साहब हैं, एडीसी साहब नहीं करते हैं तो डीसी मैडम है, तो आपके पास एक लाइन रखी है सरकार ने, अगर आपको लगता है कि कोई अफसर आपकी बात नहीं सुन रहा है और वो अपनी गुंडागर्दी कर रहा है, तो यू कैन ऑलवेज रीच टू द हायर अथॉरिटीज, और उसके इंपॉर्टेंट एलजी साहब की ग्रीवेंस सेल है जो ऑनलाइन आपके मोबाइलों पर अवेलेबल है, आप अपनी जायज कंप्लेंट, मैंने ये भी एक चीज ऑब्जर्व की है, लोग जस्ट किसी से दुश्मनी होगी तो एक कंप्लेंट डाल देते हैं, उससे आप अपनी एनर्जी भी वेस्ट करते हैं, डिपार्टमेंट की भी एनर्जी वेस्ट करते हैं, तो मेहरबानी करके फेक फ्रिवोलस कंप्लेंट्स मत करें, जो जायज कंप्लेंट है, जहां किसी ने आपको दुख दिया है या कोई गलत है उसको बेशक आप उसको सरकार के सामने या गवर्नमेंट के सामने लाएं, उस पर जरूर कार्रवाई हो। थैंक यू सर, थैंक यू, शुक्रिया जी सबका।